एक छोटे से गांव में एक चिड़िया रहती थी। वह रोज आंगन में अपने बच्चों को खाना देती थी। एक दिन अचानक तेज बारिश शुरू हो गई। बच्चों को डर लगा और वे कांपने लगे। चिड़िया ने तुरंत पत्तों और घास से एक सुरक्षित घोंसला बनाया और अपने बच्चों को उसमें रख दिया। बारिश खत्म होने के बाद बच्चे खुश और सुरक्षित थे। गांव के लोग चिड़िया की समझदारी देखकर हैरान हो गए। सीख: बुद्धिमानी और सावधानी से संकट का सामना किया जा सकता है।